نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعاهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهر بيتا للطائفين والعاكفين والركوع السجود صدق الله مولانا العظيم. اللہ رب العزت کی بے حد توصیف اور بے حد درود آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات پر جن کے نالین پاک کے تصدق سے آج ہم عرفان الہدایہ یو کے پلیٹ فارم سے دورہ قرآن 2022 کی 15ویں نشست میں حاضر ہیں. اللہ رب العزت کا بے پایاں لطف و کرم ہے اور اس کی توفیق خاص ہے کہ اس نے رمضان المبارک کی اس بابرکت ساعتوں میں ہمیں اپنا قرآن پڑھنے اور اس کو سمجھنے کی توفیق بخشی ہے. جس مہینے کی ہم بات کر رہے ہیں اس کے بارے میں حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے روایت کرتے ہیں کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے رمضان المبارک کا ذکر فرمایا تو سب مہینوں پر اسے فضیلت دی. بعد ازاں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جو شخص ایمان اور حصول ثواب کی نیت سے رمضان کی راتوں کو قیام کرتا ہے وہ گناہوں سے یوں پاک ہو جاتا ہے جیسے وہ اس دن تھا جب اسے اس کی ماں نے جنم دیا. جیسے ایک بچہ پیدا ہوتا ہے وہ بالکل گناہوں سے پاک ہوتا ہے، معصوم ہوتا ہے. بالکل اسی طرح اگر ایک انسان خالص نیت کے ساتھ، ثواب کی نیت کے ساتھ رمضان المبارک کی راتوں کو قیام کرتا ہے تو وہ بھی اسی طرح گناہوں سے پاک ہو جاتا ہے. پھر ایک اور جگہ پہ حضرت عبادہ بن ثابت رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک دن فرمایا جبکہ رمضان شروع ہو چکا تھا، فرماتے ہیں تمہارے پاس برکتوں والا مہینہ آ گیا ہے. اس میں اب وہ برکت کیا؟ فرماتے ہیں اس میں اللہ تمہیں اپنی رحمت سے ڈھانپ لیتا ہے اور پھر فرماتے ہیں رحمت نازل فرماتا ہے، گناہوں کو مٹاتا ہے اور دعائیں قبول کرتا ہے. اللہ رب العزت کی رحمت ہمیں ڈھانپ لیتی ہے، رحمت کا نزول ہوتا ہے، ہمارے گناہ مٹ جاتے ہیں اور جو بھی ہم دعائیں کرتے ہیں اللہ رب العزت اس دعاؤں کو قبول کرتا ہے. اور پھر فرمایا اس مہینے میں اللہ تمہارے دلوں پر نظر فرماتا ہے. بہت بڑی بات ہوتی ہے کہ آپ کا قلب بدل جائے، کیونکہ ہر ایک چیز کی ابتدا اس قلب سے ہی ہوتی ہے. جو بھی ایک اور حدیث مبارکہ کا مفہوم ہے کہ مومن کے جسم میں ایک عضو ہے، جو درست ہو جائے تو پورا جسم درست ہو جاتا ہے اور جو خراب ہو تو پورا جسم خراب ہوتا ہے، اور وہ دل ہے. تو وہ دل اگر درست ہو جائے، دل وہ جگہ ہے جس پہ اللہ رب العزت رہتا ہے، اگر وہ جگہ پاک ہو جائے، وہ جگہ درست ہو جائے، اس پہ اللہ کی نظر ہو جائے، اس پہ اللہ کی رحمت ہو جائے، تو یقینی طور پہ وہ جو سیاہ دھبے لگتے رہتے ہیں ہماری غلطیوں کوتاہیوں کی وجہ سے، جن کی وجہ سے ہمارے دل سیاہ ہو جاتے ہیں، ان پہ غلاف چڑھ جاتا ہے، پھر نور اندر نہیں جاتا. تو وہ رمضان المبارک کے تصدق سے اللہ رب العزت جب نگاہ کرتا ہے تو وہ صاف ہو جاتا ہے، گناہ مٹ جاتے ہیں، اللہ کی رحمت ہوتی ہے، پھر اللہ کا نور آتا ہے اس دل میں. آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے آگے فرمایا کہ اس مہینے میں اللہ تمہارے دلوں پر نظر فرماتا ہے، تمہاری وجہ سے اپنے فرشتوں کے سامنے فخر فرماتا ہے، فخر کرتا ہے فرشتوں کے سامنے بیٹھ کے کہ دیکھو میرا بندہ، وہ دیکھ نہیں رہا مجھے، میں نظر نہیں آ رہا، پھر بھی مجھ سے ڈرتا ہے، مجھے سمیع اور بصیر جانتا ہے، مجھ پہ غائب ہو کے مجھ پہ یقین رکھتا ہے، اس کا عقیدہ اتنا مضبوط ہے، اس کا ایمان ہے مجھ پہ، اور وہ میرے ڈر سے میرے محبت میں میری رضا کی خاطر کچھ نہیں کھاتا پیتا. تو اللہ رب العزت فخر کرتا ہے ایک انسان پہ. اسی لیے اللہ رب العزت نے کہا کہ روزہ میرے لیے ہے اور میں ہی اس کی جزا دوں گا،
जिस तरह हर एक चीज़ की जज़ा होगी, हर एक नेक अमल की जज़ा होगी, तो इसका जज़ा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपनी शान के मुताबिक इंसान को बढ़ा चढ़ा के देगा। अकलसलातुसलाम ने फरमाया, तुम्हारी वजह से अपने फरिश्तों के सामने फ़ख्र फरमाता है, लिहाजा तुम अपने कल्ब बातिन से अल्लाह की बारगाह में नेकी पेश करो। मतलब कि जब रमज़ान मुबारक का महीना आए तो कोशिश करो कि नेक काम करो। वैसे भी इस महीने में अजर कई गुना बढ़ जाता है, तो आका अलैहिस्सलाम ने तरगीब दी कि नेकी पेश करो, क्योंकि बदबख्त है वो शख्स जो इस माह में भी अल्लाह की रहमत से महरूम रहा। तो ये हमारे लिए एक, जिसको कहते हैं ना कि गोल्डन टाइम है, गोल्डन चांस है, जिसमें हम कम मेहनत करके ज़्यादा जो है नेकियां कमा सकते हैं, कम खर्च करके ज़्यादा नेकियां कमा सकते हैं। जिस तरह से हज़रत उमर बिन खिताब रज़ी अल्लाह अन्हु से मरवी है कि हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, माह रमज़ान में अल्लाह ताला का ज़िक्र करने वाला बख्श दिया जाता है, और इस माह में अल्लाह ताला मांगने वाले को नामुराद नहीं करता। तो वो कहते हैं, जो मांगना है सो मांगो, जो लेना है सो ले लो, ये वक्त है, ये महीना है। और एक और हदीस मुबारका में आता है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त 3 दफ़ा सदा देता है कि है कोई मांगने वाला, तो मग़फ़िरत मांगे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से, उसकी रहमत मांगे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से, उसकी मग़फ़िरत मांगे और दुआएँ मांगे जो आपके लिए बेहतर हो। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपके हक में वो फ़ैसला करे। इस बाबरकत महीने में दुआएँ मांगे। ये वो महीना है जिसको फजीलत हासिल है बाकी तमाम महीनों पे। तो इसमें करने वाला हर अमल कई गुना बढ़ जाता है। तो अपना मामूल बनाएं, अल्लाह के साथ अपना टूटा हुआ रिश्ता ताल्लुक जोड़ें, अल्लाह का कुर्ब हासिल करें, अल्लाह की रज़ा के लिए अपने अमाल को दुरुस्त करें, ना सिर्फ अपने जो है इनफरादी जो आपके मामलात हैं, बल्कि जो आपके इज्तमाई मामलात हैं उनको भी दुरुस्त करें, अपने मुआशरती मामलात को दुरुस्त करें। अकलसलातुसलाम का मामूल था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर साल रमज़ानुल मुबारक में 10 दिन इतकाफ़ फरमाया करते थे, और जिस साल में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विसाल हुआ, इस साल आपने 20 दिन का इतकाफ़ किया, और आपके बाद अज़वाज मुतहरात भी, उन्होंने भी इतकाफ़ किया। अब जो आया मुबारका मैंने आपके सामने पढ़ी थी सूरह अल-बाकरा की, कि इसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कहा कि हज़रत इब्राहीम और हज़रत इस्माईल को कि पाक करो मेरे घर को, सबसे पहले किन के लिए, ताइफीन तवाफ़ करने वालों के लिए, और फिर कहा आकिफीन और इतकाफ़ वालों के लिए, और फिर फरमाया कि वह रुकुई और रुकू करने वालों के लिए, सुजूद और सजूद करने वालों के लिए, सजदा करने वालों के लिए। तो ये हुक्म फरमाया कि मेरे घर को मेरे बंदों के लिए जो मेरी इबादत के लिए आएंगे उनके लिए पाक करो, उनके लिए साफ़ करो। ये हज़रत इब्राहीम और हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने तरगीब दी कुरान पाक में। ये इतकाफ़ का लफ्ज़ कुरान पाक से माखूज़ है। अब हम जानेंगे ये इतकाफ़ है क्या, और आज जो हमारा उन्वान है वो भी यही है कि इतकाफ़ की फ़जीलत क्या है। सबसे पहले हम जानेंगे कि इतकाफ़ क्या है। इतकाफ़ का लफ्ज़ अकफ़ा से निकला है। अकफ़ा का मतलब है कायम करना, ठहरना, रुक जाना, बाज आ जाना। और अगर लोहवी और शरई माना देखें इसके, तो वो मस्जिद में अल्लाह के लिए बानियत इबादत ठहरने को हम इतकाफ़ कहेंगे। इसी तरह इतकाफ़ की जो हकीकत है वो ये है कि हर तरफ से दूर होकर, यकसू होकर, सब चीज़ों से मुनक़ता होकर, इस दुनिया से कट कर, सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह से लो लगा लेना, अपने मालिक से, अपने खालिक से लो लगा लेना, और नफ्स को किसी ख़ास मुकाम पर महबूस करा लेना, अपने नफ्स को तमाम दुनियावी चीज़ों से दूर करना और किसी ख़ास मुकाम पे महबूस करा लेना, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का मेहमान बन जाना कि अब सबसे कट गए हैं,
एक उस ज़ात के लिए, एक उस खालिक के लिए रुक गए हैं, जुड़ गए हैं, ठहरा लिया है अपने आप को सिर्फ उसको राज़ी करने के लिए, उसको खुश करने के लिए। अब हर उस काम से रुक गए हैं जो उसको नापसंद है, और हर वो काम करते हैं जो उसको पसंद है, सिर्फ उसकी इबादत के लिए ख़ुद को आपने ठहरा लिया है कहीं पे। अब जो इत्तकाफ़ होता है, ये तीन तरह का है, तीन इकसाम है इसकी, फ़र्ज़, सुन्नत और नफल इत्तकाफ़। फ़र्ज़ या वाजिब इत्तकाफ़ कौन सा होता है, या आपने नज़र मानी हो, जिस तरह आका अलैहिस्सलाम की एक हदीस से भी वाज़े है कि एक सहाबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दरियाफ्त किया कि मैंने कबल मुसलमान होने से पहले मैंने नज़र मानी थी कि मैं एक दिन का इत्तकाफ़ करूँगा काबा में, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आप वो इत्तकाफ़ करें। तो इत्तकाफ़ जो नज़र मानी हो आपने, कोई इरादा किया हो, तो वो फिर आप पे फ़र्ज़ हो जाता है, वाजिब होता है, वो आपने ज़रूर अदा करना होता है, और उसकी शर्त है कि वो रोज़े के साथ आप अदा करते हैं। वो जो इत्तकाफ़ का वक्त है, जितना भी आपने अदा करना है, नज़र अगर मानी है तो आपने जितना भी तायुन किया है वो फिर आप उसको रोज़े के साथ अदा करेंगे। और अगर इसी तरह आपका इत्तकाफ़ किसी रमज़ान में या मसनून इत्तकाफ़ में है, तो वो किसी वजह से वो आपका इत्तकाफ़ टूट जाता है किसी उज़र की बुनियाद पे, तो अगले साल का इत्तकाफ़ आप पे वाजिब हो जाता है, वो भी आपने इत्तकाफ़ करना होता है। दूसरी किस्म है इसकी मसनून इत्तकाफ़, सुन्नत इत्तकाफ़, जो कि ख़ास है रमज़ानुल मुबारक के महीने में, आखिरी अशरे में, आखिरी 10 दिनों में ये इत्तकाफ़ किया जाता है। 20वें रोज़े की असर की नमाज के बाद इत्तकाफ़ की नियत से मुत्तकिफ़ बैठ जाता है, और चांद नज़र आने तक, शवाल का चांद नज़र आने तक वो इत्तकाफ़ की हालत में रहता है। ये मसनून इत्तकाफ़ है। और तीसरा है नफली इत्तकाफ़, जो नफल इत्तकाफ़ है, वो बाकी नफल इबादत की तरह है कि वो आप पे ज़रूरी नहीं है, कोई कंपल्शन नहीं है, वो आपका जब जी चाहे, जैसे जी चाहे, आसानी के साथ, जैसे मुयस्सर हो वक्त, वैसे आप इत्तकाफ़ कर सकते हैं। आप मस्जिद में जाएं, अब नियत कर लें इत्तकाफ़ की, तो वो सिर्फ़ उस नियत से भी हो जाता है, वो चंद घंटों के लिए भी हो सकता है, वो दिन के लिए भी हो सकता है, वो 2-3-4 दिनों के लिए भी हो सकता है, वो कुछ मखसूस औकात में हो सकता है, कुछ मखसूस आयाम में हो सकता है, वो कभी भी आप कर सकते हैं, और उसके लिए रोज़ा शर्त नहीं है, आप वो इत्तकाफ़ किसी भी हालत में कर सकते हैं। इसी तरीके से मर्द हज़रात अमूमन मस्जिद में इत्तकाफ़ करते हैं, तो मस्जिद वो अल्लाह का घर है, तो वो अल्लाह के मेहमान बन जाते हैं, तो जो उनका मेज़बान है वो तो ख़ुद सिखाने वाला है कि मेहमान का इकराम करो, तो वो फिर मेहमान का इकराम करता है। पर हम सब जानते हैं रमज़ान मुबारक में तो ऐसे भी शयातीन जकड़ लिए जाते हैं, तो वो जो जगह है वहाँ पर वो इंसान हर तरह से दुनिया की जो गंदगियाँ हैं उनसे महफूज हो जाता है, गुनाहों से महफूज हो जाता है। जिस तरह हज़रत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हुमा से रिवायत है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इत्तकाफ़ करने वाला गुनाहों से महफूज हो जाता है, और उसकी तमाम नेकियाँ उसी तरह लिखी जाती रहती हैं जैसे वो खुद करता रहा हो। मतलब उस वक्त तो वो नेकी नहीं कर रहा अगर, लेकिन वह इत्तकाफ़ की हालत में है, तो उसकी नेकियां लिखी जाती हैं। इसकी शरह लिखी गई है कि इसके दो फ़ायदे हैं, एक यही कि जितने दिन भी मुत्तकिफ़ इत्तकाफ़ में रहेगा तो उसके गुनाह नहीं होंगे, वो गुनाहों से बचा रहेगा, और दूसरी जो बात है वो लिखा गया कि इसका दूसरा फ़ायदा यह है कि जो नेकियां वो बाहर कर सकता था, इत्तकाफ़ में ना होता वो बाहर कर सकता था या करता था, वो नेकियां आप नहीं कर रहा, लेकिन उसको उसका सवाब मिलेगा। मिसाल के तौर पे मरीज़ की अयादत, जो कि अब तो वो नहीं जाता किसी की अयादत करने के लिए, लेकिन उसको उसका सवाब। फिर जनाजे में शिरकत नहीं करता जब वो इत्तकाफ़ की हालत में है तो उसका सवाब, इसी तरह गुरबा की इमदाद और उलमा की मजालिस में हाज़िरी का सवाब भी, अगर वो नहीं जा रहा अब, लेकिन जब वो जाया करता था तो उसको वैसे ही सवाब मिलता रहेगा। कितनी ही खूबसूरत बात है।
ये वाकईतन अल्लाह ताला की रहमत वाला ही महीना है, जिसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कोई हिसाब नहीं रखा, बेहिसाब दिया। हर एक लिहाज से कोशिश की अल्लाह ने, किसी तरह मेरा बंदा बख्शा जाए, किसी तरह मेरे बंदे की मग़फ़िरत हो जाए, किसी तरह मेरा बंदा निजात पा जाए, किसी तरह मेरा बंदा मेरा महबूब बन जाए। एक और हदीस पाक में आता है कि जिसने अल्लाह की रज़ा के लिए ईमान और इखलास के साथ इतकाफ़ किया तो उसके पिछले गुनाह माफ़ हो जाएंगे। अब ये जो पिछले गुनाह हैं, इंसान की कितनी भी ज़िंदगी गुजरी हो, जब उसको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने तौफीक दी कि वो इतकाफ़ कर सके, तो वो जो इतकाफ़ करता है उसकी वजह से उसके पिछले गुनाह माफ़ हो जाते हैं। इसकी शरह लिखी गई कि जो गुनाह है वो सगीरा गुनाहों की बात की गई है, कि जो छोटे मोटे गुनाह होते हैं, कबीरा गुनाहों के लिए तौबा करना ज़रूरी है। तो जब इतकाफ इंसान करता है तो उसके सगीरा गुनाह माफ़ हो जाते हैं। जब वो अल्लाह की बारगाह में गिड़गिड़ाता है, रोता है, शर्मिंदा होता है अपनी गलतियों पे, कोताहियों पे, उसके कबीरा गुनाह भी यकीनन अल्लाह ही माफ़ करने वाला है। हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु से मरवी है कि रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने रमज़ान में 10 दिनों का इतकाफ कर लिया तो ऐसा है जैसे 2 हज और 2 उम्रे किए, मतलब उसको 2 हज और 2 उम्रे करने के बराबर सवाब मिलता है। एक इंसान अगर उसके पास दुनियावी माल असबाब ना हो और वो किसी और दुनिया के खित्ते में रहता हो, किसी और मुल्क में रहता हो, उसके पास इतने वसाइल ना हो कि वो हज उम्रा के लिए हरमैन जा सके, सऊदीया जा सके, मक्का और मदीना जा सके, वहाँ पे स्टे कर सके, ज़ियारात कर सके और वो हज और उम्रे का सवाब कमा सके, तो कितनी ही प्यारी हदीस मुबारका है कि जिसने इखलास नियत के साथ, ईमान के साथ, इखलास के साथ इतकाफ़ किया तो गोया उसने 2 हज और 2 उम्रे किए, कितना बड़ा सवाब है। सबसे अफजल मस्जिद हराम में इतकाफ़ करना है। जैसे हमने आया मुबारका भी देखी कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हज़रत इब्राहीम और हज़रत इस्माईल से फरमाया कि इतकाफ़ करने वालों के लिए मेरा घर पाक करो, तो वहाँ पे इतकाफ़ करना सबसे ज़्यादा अफजल है। उसके बाद मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में इतकाफ़ करने की फजीलत है, और उसके बाद मस्जिद अक्सा। और अगर मसाजिद का ज़िक्र हो रहा है तो पाकिस्तान में शहर इतकाफ़ सजता है हर साल, और उसमें मुल्क भर से और दुनिया भर से लोग, जिनको भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बुलाता है, अपना मेहमान बनाता है, वो लाहौर में बगदाद टाउन में आते हैं और वहाँ पे शहर इतकाफ़ का हिस्सा बनते हैं, और फिर सब मिल के इज्तमाई इबादत करते हैं और अपने अल्लाह को मनाते हैं, अपने अल्लाह से टूटा हुआ रिश्ता जोड़ते हैं। हुजूर शेखुल इस्लाम डॉक्टर मोहम्मद ताहिरुल कादरी मद्दज़िल्लाहुल आली की साथ मिलकर, उनकी रहनुमाई के साथ, क्योंकि वो एक अजीम मुफक्किर हैं, मुदब्बिर हैं और इनकलाब के दाई हैं, आप शेखुल इस्लाम हैं, तो आपके साथ मिलके अहले इल्म के मजलिस में बैठ के अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को मनाने की कोशिश करते हैं। इस साल भी बिहम्दिल्लाह ताला लाहौर में शहर इतकाफ़ सज रहा है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसमें आने वाले तमाम मुअत्तकफीन का इतकाफ़ कबूल करें और हमें भी तौफीक बख्शें कि हम भी अपनी मग़फ़िरत और बख्शिश करवा सकें। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु से रिवायत है कि आपने फरमाया कि जो शख्स अल्लाह की रज़ा के लिए 1 दिन इतकाफ़ बैठे, सिर्फ 1 दिन अल्लाह की रज़ा के लिए खालिस्तन, देखिए हर एक चीज़ के अंदर जो चीज़ फोकस्ड है, जो चीज़ ज़रूरी है और अहम है, वो नियत है। इन्नमल अमालु बिन्नियात, अमाल का दारो मदार तो वैसे ही नियतों पर है, तो आप अगर इखलास से नियत के साथ 1 दिन इतकाफ़ करते हैं तो क्या कि अल्लाह ताला इसके और दोज़ख के दरमियान 3 खंदकों का फ़ासला कर देता है, कि
कि एक इंसान सिर्फ एक दिन का अजर ये है, तो आप खुद सोचें कि रमज़ान मुबारक का इतना बाबरकत महीना जिसकी फजीलत और उसकी शान ही अलग है, और उसकी आखिरी 10 दिन, आखिरी अशरा जिसके अंदर लैलतुल कद्र छुपी हुई है, उन 10 दिनों की फजीलत कितनी ज़्यादा होगी। अब इन 3 खंदकों में से बताया कि एक खंदक जो है उसका फासला कितना है, मशरिक से लेकर मगरिब तक जो फासला है उसकी लंबाई से भी ज़्यादा। और दूसरी रवायत में आता है कि हर खंदक की मुसाफत आसमान और ज़मीन की दरमियानी मुसाफत से भी ज़्यादा लंबी है। सुभानअल्लाह, बहुत ही खुशकिस्मत हैं वो लोग जो रमज़ानुलमुबारक में एतकाफ करते हैं। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हा से रिवायत है कि आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाया करते थे लैलतुल क़द्र को रमज़ान के आखिरी रातों में तलाश किया करो, कि आखिरी जो रातें हैं। और फिर ये भी एक जगह पे फरमाया कि अगर हर रात क़याम ना कर सको तो जो ताक रातें हैं 21वीं शब, 23वीं शब, 25वीं, 27वीं और 29वीं शब, तो इन 5 रातों को, 5 ताक रातों को ज़रूर जागा करो, ज़रूर मांगा करो। इन्हीं में से कोई एक लैलतुल क़द्र है। तो एतकाफ़ का जो मकसूद है वो लैलतुल क़द्र को पाना हो, हमारी नीयत ये हो कि हम लैलतुल क़द्र को पाने के लिए एतकाफ़ कर रहे हैं, जिसकी फ़जीलत क्या है कि क़ुरान में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फ़रमाया लैलतुल क़द्र खैरुम मिन अल्फ शहर, कि लैलतुल क़द्र 1000 महीनों से अफजल है, कि 1-2 दिन नहीं 1000 महीनों से। जिस तरह हज़रत इमाम मालिक रज़ी अल्लाह अन्हु से रिवायत है कि उन्होंने सक़ा अहले इल्म को ये कहते हुए सुना कि हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को साबका उम्मतों की जब उम्रें दिखाई गईं तो उनकी उम्रें बहुत ज़्यादा होती थी, तो उनके पास मौका ज़्यादा होता था, चांस होता था कि वो अपनी ज़िंदगी में ज़्यादा से ज़्यादा नेक अमाल कर सके, तो उनको दिखाई गई तो इस बारे में जो अल्लाह ताला ने चाहा दिखाया, तो आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपनी उम्मत की कम उम्रों का ख्याल करते हुए सोचा कि क्या मेरी उम्मत इस कदर अमाल कर सकेगी जिस कदर दूसरी उम्मतों के लोगों ने तवालत उम्र के बाइस किए। तो अल्लाह ताला ने, क्योंकि अल्लाह ताला के तो महबूब हैं जिनकी खातिर आपने ये कायनात बनाई, तो उनकी फ़िक्र की भी अल्लाह को फ़िक्र हुई, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने क्या फ़रमाया, फ़रमाया तो अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शबे कदर अता फ़रमा दी जो 1000 महीनों से भी अफ़ज़ल है। तो एक शबे कदर में जागना वो आपने हज़ारों महीनों से भी ज़्यादा इबादत की। अब एतकाफ़ बैठने का, जो शख्स किसी मोहल्ले की मस्जिद में एतकाफ़ बैठता है या किसी मोहल्ले में जो शख्स, किसी इलाके में जो शख्स एतकाफ़ बैठता है, तो जिस मोहल्ले या बस्ती में एतकाफ़ किया जाता है उस मोहल्ले और बस्ती वालों की तरफ से सुन्नत अदा हो जाती है उस पूरे, हालांकि वो शख्स एक बैठा है। और हो सकता है कि जो शख्स इस टाउन में आके, इस मोहल्ले में आके एतकाफ़ कर रहा है वो किसी दूसरी जगह से आया हो, लेकिन उसकी बरकत की वजह से उस पूरे इलाके, उस पूरे मोहल्ले की तरफ से सुन्नत अदा हो जाती है। अब कुछ ऐसे उमूर हैं जो कि दौरान एतकाफ़ नहीं करने, और कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो जायज़ हैं जिनके बारे में बहुत सारे बातें उर्फ़े आम में हमें नज़र आती हैं, जैसे जायज़ काम हैं ये, इनमें कोई ममानत नहीं है। खाना, क्या खाना है, हलाल रिस्क होना चाहिए, एनीथिंग जो आप खाना चाहें खा सकते हैं। सोना, ये नहीं है कि आप एतकाफ़ करें 10 दिन तो आप सोएंगे ही नहीं, इस तरह तो आपकी सेहत ख़राब हो जाएगी, तो सोना जायज़ है, आराम करना है। फिर ज़रूरत की बात करनी है, लग़व गुफ्तगू, फजूल गुफ्तगू से मना किया गया। ज़रूरत है अगर तो फिर तो आपको बोलना है, फिर तो आपको बात करनी है। फिर इसी तरह अगर आप उस वक्त में निकाह करते हैं, आप मस्जिद में हैं वहीं पे आपका निकाह होता है, तो उसमें भी कोई मुआनत नहीं है, वो भी आप कर सकते हैं। फिर कपड़े बदलना, बहुत से लोग कहते हैं एतकाफ़ में कपड़े नहीं बदल सकते, एतकाफ़ मकरूह हो जाएगा, कुछ हो जाएगा, ऐसा कुछ नहीं है, बल्कि पाकीज़गी, तहारत, तहूर, शतरुल ईमान, तो ईमान का हिस्सा है।
तो आधा ईमान भी कहा जाता है तहारत को। तो तहारत पाकीज़गी, पाक रहना है, साफ़ रहना है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को पसंद है नफासत लताफत पसंद है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को। और फिर फरमाया खुशबू लगाना, खुशबू लगाने से कुछ भी नहीं होगा, कोई मुज़ायका नहीं है इसमें। मर्द हज़रात खुशबू लगाएं, बदबू से परहेज़ करें कि ऐसा ना हो गर्मी भी है, मौसम ख़राब है और आप जो है वो ना कपड़े बदल रहे हैं ना नहा रहे हैं और आपसे बू आती है जिसकी वजह से दूसरे लोग परेशान होते हैं, तो ये गलत है। आप खुशबू लगा सकते हैं, फिर तेल लगा सकते हैं। बहुत से लोग कहते हैं तेल भी नहीं लगाते, कोई ऐसा काम नहीं करना जो आपकी खूबसूरती को ज़ाहिर करे। तेल लगा सकते हैं, कोई मसला नहीं है, कंघी कर सकते हैं। हाँ एक बात का ध्यान रखना है कि इससे किसी को तकलीफ़ ना हो, गंदगी ना फैलाएं। अगर आप मस्जिद में इतकाफ़ कर रहे हैं तो मस्जिद के सफ़ों पर कंघी करके तो वहाँ पर बाल गिराना और ये चीज़ें दुरुस्त नहीं, लेकिन कंघी आप कर सकते हैं बहरहाल। और अगर आप जो है तबीब हैं तो मरीज़ अगर कोई आ जाता है या आप मोतकिफ में से कोई बीमार हो जाता है या मस्जिद में, तो आप उसका मुआयना भी कर सकते हैं, लेकिन शर्त यह है कि वो बिला मुआवजा हो, बग़ैर मुआवजे के हो, वो सिर्फ और सिर्फ अल्लाह की रज़ा के लिए हो। और इसी तरह आप खाते पीते हैं, फिर बर्तन धोना वो भी आप कर सकते हैं। ये तमाम जायज़ उमूर हैं जो आप दौरान इतकाफ़ कर सकते हैं। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हा ने फरमाया कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी मरीज़ के पास से अगर इतकाफ़ की हालत में गुज़रते तो गुज़रते गुज़रते हस्बे मामूल आप हाल पूछ लिया करते। तो वहाँ से हमें यह पता चला अगर मरीज़ आपके पास है तो उसकी आयादत भी आप कर सकते हैं। हाँ आप कहीं जा के उसकी आयादत अपने इतकाफ़ का छोड़ के किसी के पास जा के नहीं करेंगे, लेकिन आप उसकी आयादत कर सकते हैं। अब कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो दौरान इतकाफ़ ममनू हैं। हज़रत उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हा फरमाती हैं कि जनाबे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमज़ान के आखिरी अशरा में इतकाफ़ फरमाया करते थे। आप रज़ी अल्लाह अन्हा से मरवी है कि मुत्तकिफ़ पर सुन्नत ये है, मतलब सुन्नत यह है कि हदीस मुबारका में यह आता है और आकल सलाम के अमल से हमें यह पता चलता है कि ना मरीज़ की आयादत को जाए, ना जनाजा गाह को जाए, ना जनाजा के लिए जाए, ना औरत को हाथ लगाए। जैसे कुरान पाक में भी अल्लाह ताला ने कहा वला तुबाशिरू हुन्ना वा अंतुम माकिफून, जब तुम इतकाफ़ की हालत में हो तो फिर औरतों से मुबाशरत मत करो, औरतों के पास मत जाओ। तो औरतों के पास इतकाफ़ की हालत में आप नहीं जाएंगे, अपनी बीवी के पास नहीं जाएंगे, और बग़ैर ज़रूरी हाजत के आप बात नहीं करेंगे और ना ही जाएंगे, तक आपका को छोड़ेंगे। हाँ अगर कोई ऐसी हाजत दरपेश आ जाती है कि आपका जाना इंतहाई ज़रूरी हो जाता है तो फिर भी फिर आप जा सकते हैं। और इतकाफ़ बग़ैर रोज़े के नहीं है, मसनून इतकाफ़ रमज़ान में इतकाफ़ आप अगर गर्ज़ यही है कि अल्लाह की रज़ा और खुशनुदी हासिल की जाए तो फिर आप रोज़े के साथ इतकाफ़ करेंगे और इतकाफ़ वाली जमात मस्जिद में करें। मतलब अगर आप मस्जिद में मुतकिफ़ हैं तो वहाँ पे जो जमात हो रही है उस मस्जिद में, तो वो जमात के साथ नमाज़ अदा करें। ज़रूर ये नहीं है कि आपने अपनी एक अलग कॉर्नर में आप बैठे हैं अल्लाह को याद कर रहे हैं तो आप अलग ही नमाज़ पढ़ेंगे। जब जमात हो रही है तो वो ज़्यादा अफजल है कि आप जमात का हिस्सा बने और जमात के साथ नमाज अदा करें। आज हमने जो भी सुना जाना, इसमें कोई गलती बेअदबी जाने अनजाने में हो गई हो तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें मुआफ़ फरमाए और जो भी सुना जाना उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि इस रमज़ानुल मुबारक की बरकतें सआदतें रहमतें समेटने की तौफीक अता फरमाए और हमने ये जो टूटी फूटी सी कोशिश की है दौरे कुरान के ज़रिए कुछ इल्म कुछ कुरान को समझ सकें, कुछ अल्लाह के अहकामात को समझ सकें और उसको अपनी ज़िंदगी में अमल कर सकें। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमारी इस कोशिश को और इरफानुल हिदाया यूके की टीम की कोशिश को अपनी बारगाह इलाही में कबूल व मंजूर फरमाए। वमा अलैना इल्लल बलाग।